So welcome back to today's session. Till now we have covered the topics related to electric current, types of electric current, how does the electric current flow, what exactly is electric current all about. Thereafter we have discussed the concept of reason for electric current to flow, which is called as potential difference, right? So we studied potential difference. What exactly is that? All those things are already studied along with units. Right. So now here onwards, we have also studied circuit and the component of circuit. Yes or no? We have studied circuit and the components of circuit. These topics are very, very important for both the boards. Okay. CBSE as well as state board. Right. Now hereafter, the topic which we are starting now is very, very special topic in the world of electricity or electric current. Yes. What is it, sir? So today's target will be to think about one of the laws given by a great scientist of all times. He's called as Ohm. O-H-M, Ohm. Right? So Ohm is the name of that scientist who actually gave that law which we are going to discuss today. It is actually a revolutionary law. However, it is a common sense. Right? Yes? So in order to understand this law, even a layman can understand this law very easily in a language which is non-scientific. At the same time, the person can also study this particular law and understand it in the scientific language and scientific manner. Yes, so I expect you people to go through the entire statements of law. We will be framing some expressions for the law and doing some sort of work into it, which will explore a new dimension. Right? So let us see what exactly that law is all about. We'll be going to board now. Okay. Let's go to board. Yes, sir. So here we go. Ohm, naam ke ek scientist ne gave a law. What exactly is that law? Please understand. Yes. Dekho, main likh raha hu. Kya likh raha hu? Dekho. So long as the physical state of the conductor remains constant at the given temperature, मतलब ये temperature भी constant है, so long as the physical state of the conductor remains constant at the given temperature. देख लो, मैं आगे यहाँ पे नहीं लिख रहा हूँ, पर तुमको इसके आगे लिखना है. मैं arrow मार देता हूँ, so that it can become easy for you to understand. क्या बोला इन्होंने? ठीक है, the electric current, the electric current passing through conductor is, यहां पे एक वर्ड लिख रहा हूं, दिस वर्ड इज वेरी इंपॉर्टेंट, जस्ट लुक हियर, इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू पोटेंशियल डिफरेंस अप्लाइड across it. दिखने में थोड़ा बड़ा स्टेटमेंट है, दिखने में बड़ा है नहीं. सर कैसे? Just try to understand. I will be highlighting certain very important points which are very, very distinguishing in this given law. Just look here. The physical state, so long, जब तक
the physical state. See, I'm underlining. The physical state of the conductor remains constant at the given temperature. कौन है? At the given temperature. क्या बोला गया? कि अगर मैं आपको एक सर्किट बना के दे दूं, जरा आप समझना मैं क्या बोलना चाहता हूं. अगर मैं आपको एक सर्किट बनाकर दे दूं, देखो जरा ये सर्किट बना रहा हूं, या तो मैं चलो एक काम करता हूं, सर्किट बाद में बनाता हूं. ये मैंने एक कंडक्टर बना दिया, ये कंडक्टर है, देख रहे हो, कंडक्टर है कि नहीं है? राइट जी अशेक, ये गुड मॉर्निंग. ये कंडक्टर है, ठीक है, बराबर. नाउ लुक एट दिस कंडक्टर. अंकिता, आर यू ओके? सिट प्रॉपरली, सिट स्ट्रेट विदाउट एनी सपोर्ट. गुड. नाउ हियर वी हैव, ये एक कंडक्टर है, ठीक है. अब इस कंडक्टर में से करंट फ्लो हो रहा है क्या? अभी अभी करंट फ्लो हो रहा है? अभी नहीं हो रहा, ऐसा कुछ भी नहीं हो रहा है. ओके, नाउ आई वांट टू मेक द करंट फ्लो थ्रू इट. तो क्या करना पड़ेगा सिद्धि? करंट प्लस, Right? Yes, so now here there will be some sort of potential difference, and at this particular end also there will be some other potential. So here we have one potential, here we have other potential. The result is the potential difference. Correct or not? Pakka? And the current will start flowing. And the current will start flowing. I can measure that current with the help of ammeter. So ammeter kahan lagayenge? Circuit mein aap kahin bhi laga lo, aapko current mil jayega. To maan lijiye sir, maine yahan par ammeter laga diya, yahan par. यहाँ पे एम मीटर लगा दिया, देखो एम मीटर, ये मुझे करंट बता देगा, है ना. करंट का डायरेक्शन हमको ऑलरेडी मालूम है, ये वाला कन्वेंशनल करंट का डायरेक्शन है ना, फ्रॉम हायर पोटेंशियल टू लोअर पोटेंशियल, तो सर इधर भी आएगा, नो प्रॉब्लम, चलेगा, है ना. अब देखो होगा क्या, अगर मैंने यहाँ पे छोटा बैटरी लगाया तो कम करंट फ्लो होगा, बड़ा बैटरी लगाया तो ज्यादा करंट फ्लो होगा, उससे बड़ा बैटरी लगाया तो उससे भी ज्यादा करंट फ्लो. अच्छा, जो बैटरी लगा रहे हो ये क्या कर रहा है? पोटेंशियल डिफरेंस दे रहा है. तो आपने अगर छोटा बैटरी लगाया, इसका मतलब आपने क्या किया? कम पोटेंशियल डिफरेंस दिया. उससे बड़ा लगाया तो उससे ज्यादा दिया, और बड़ा लगाया तो और ज्यादा दिया, और बड़ा लगाया तो. इसका मतलब अगर मैं पोटेंशियल डिफरेंस बढ़ाते चले जाऊं, मतलब अगर मैं बैटरी बड़ा करते चले जाऊं, तो मेरा करंट भी बड़ा होता है. अगर मैं बैटरी बढ़ाऊं तो क्या होगा? मेरा करंट बड़ा होगा. यानी इफ आई इंक्रीज द पोटेंशियल डिफरेंस, करंट विल स्टार्ट इंक्रीजिंग. इफ आई डिक्रीज द पोटेंशियल डिफरेंस, करंट विल स्टार्ट डिक्रीजिंग. यस नो? राइट. ये जो एक्चुअली है वो मुझे दी देगा, पोटेंशियल डिफरेंस है ना. राइट, अंडरस्टैंड दिस. अगर मान लो ये मेरा पॉइंट पी है, ये मेरा पॉइंट क्यू है, तो वी से को क्या मिलेगा? वी पी क्यू मिल जाएगा. If I apply more VPQ, more current will flow. If I apply less VPQ, less current will flow. Yes or no? पक्का? इसका मतलब क्या हो रहा है? इसका मतलब क्या हो रहा है कि the electric current, ये देखो जो हमने लिखा है ना, the electric current passing through the conductor is directly proportional to the potential difference. Yes or no? राइट, यस. यानी कि आप जितना पोटेंशियल डिफरेंस लगाएंगे, इलेक्ट्रिक करंट उतना फ्लो होगा. इट इज सो सिंपल. राइट, यस. सो इसका भी मैं न्यूमेरिकल रिप्रेजेंटेशन सिंबॉलिक फॉर्म में लिख रहा हूं. ओम्स लॉ ये है स्टेटमेंट के फॉर्म में. इसको जब हम सिंबॉलिक फॉर्म में लिखते हैं तो देखो कैसे लिखते हैं. आई एम सेइंग, सुनना, आई एम सेइंग कि मैंने जितना पोटेंशियल डिफरेंस लगाएगा उतना ही करंट फ्लो होगा. समझे नहीं समझे? जितना मैं पोटेंशियल डिफरेंस लगाऊंगा उतना ही करंट फ्लो होगा. ज्यादा लगाऊंगा तो ज्यादा होगा, कम लगाऊंगा तो कम होगा. क्लियर? राइट.
इसको ये हमारा एक्चुअल ओम्स लॉ है, इसी को ओम्स लॉ बोलते हैं ये, पर इसके साथ में एक शर्त लगी हुई है, वो शर्त मैंने यहां पर लिखी है, ये जो देख रहे हो ना आप लोग ऊपर ऊपर दो लाइनों में, ये शर्त है। शर्त क्या है? शर्त क्या है? फिजिकल स्टेट ऑफ कंडक्टर सेम होना चाहिए, मतलब सॉलिड यूज किया तो सॉलिड ही होना चाहिए, अगर ये पिघल गया तो ये लॉ फेल हो जाएगा। समझ में आ गया? उतना ही नहीं, इसका लेंथ भी चेंज नहीं होना चाहिए। अगर इसका लेंथ सडनली चेंज हो गया, गर्म करने का अपने इसका लेंथ चेंज हो गया किसी रीजन की वजह से, तो भी गड़बड़ा जाएगा मामला। इसका लेंथ भी चेंज नहीं होना चाहिए, इसका डायमीटर भी चेंज एज इट इज रहना चाहिए। दूसरी बात, इस पूरे सिस्टम का टेम्परेचर कॉन्स्टेंट रहना चाहिए, इसका भी, कंडक्टर का भी। तो कंडक्टर की दो बातें, एक तो फिजिकल स्टेट एंड डायमेंशन। मैं एक काम करता हूं, यहां पे फिजिकल स्टेट और यहां लिख देता हूं एंड, अब देखो आपके लिए लिख लिया मैंने, एंड डायमेंशन। देखा, सो सो लॉ एज द फिजिकल स्टेट एंड डायमेंशन ऑफ द कंडक्टर रिमेन्स कॉन्स्टेंट एट द गिवन टेम्परेचर, यानी टेम्परेचर भी नहीं बदलना चाहिए, फिजिकल डायमेंशन नहीं बदलना चाहिए, फिजिकल स्टेट नहीं बदलना चाहिए। तीन चीजें अगर नहीं बदलती हैं, तो क्या होगा? तो सर इलेक्ट्रिक करंट पासिंग और पोटेंशियल डिफरेंस आपस में डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होंगे। समझ में आ गई बात? पक्का? अभी इस प्रोपोर्शनैलिटी को हटाने के लिए हम लोगों ने एक चीज सीखा हुआ है, तुमको पता है दुनिया के किसी भी प्रोपोर्शनैलिटी को हटाने का एक तरीका है। क्या तरीका है? इफ ए इज प्रोपोर्शनल, हाँ वेरी गुड, तो मैं प्रोपोर्शनैलिटी को हटाने के लिए कांस्टेंट लेकर आता हूं। ये बहुत पुराना तरीका है ना, इज इक्वल टू के भी लिखते हैं हम, तो वही हम यहाँ पे भी करेंगे। तो दिस विल बिकम वी इज इक्वल टू सम कांस्टेंट इनटू आई। उस कांस्टेंट को सर हम कैसे निकालते हैं? ये एक, ये कांस्टेंट करने के लिए हम क्या करेंगे मालूम है? क्या करेंगे मालूम है? ये जो कंडक्टर है ना, कंडक्टर इसमें थोड़ा सा पोटेंशियल डिफरेंस अप्लाई करेंगे और देखो इसको मैंने शुरू में मान लो ऐसा के लिख दिया, के है ना, तो पोटेंशियल डिफरेंस अप्लाई करेंगे, करंट यहाँ पे मेजर करेंगे। समझा? तो ये के का वैल्यू क्या मिलेगा अपने को? के का वैल्यू क्या मिलेगा? वी बाय आई। ये कांस्टेंट है कि नहीं इसके बारे में जानने के लिए, के का वैल्यू क्या मिलेगा? वी बाय आई, बराबर ना? तो वी आपको यहां से मिल जाएगा, आई यहां से मिल जाएगा, सब्स्टिट्यूट करो आपको के का एक वैल्यू मिलेगा, फिर वी चेंज कर दो, v चेंज करोगे तो ये भी चेंज होगा, होगा कि नहीं होगा? होगा। फिर आप वापस से इसमें सब्स्टिट्यूट करो, वापस से आपको k का वैल्यू मिलेगा, फिर वापस v बदल दो, फिर i का ये यहां से i का वैल्यू मिलेगा, मिलेगा ना, राइट? फिर आप क्या करो, वापस से सब्स्टिट्यूट कर दो, वापस k का वैल्यू मिलेगा। k की कितनी वैल्यू मिल गई? k की तीन वैल्यू मिल गई गिवन कंडक्टर के लिए, ये कंडक्टर के लिए, राइट? एक्सपेरिमेंट से पाया गया कि के का वैल्यू तीनों केस में इक्वल है, के का वैल्यू तीनों केस में इक्वल है जब तक ये मटेरियल सेम है। मतलब अगर लोहे का मटेरियल है और यही है, इसमें आपने कुछ भी चेंज नहीं किया इसका, ठीक है, बराबर, तो के का वैल्यू सेम रहेगा। अगर आपने इसका लेंथ बढ़ा दिया तो के का वैल्यू बदल जाएगा, अगर आपने इसका विड्थ बढ़ा दिया, मोटा कर दिया इसको, ऐसा मोटा मोटा कर दिया, तो ये है ना, ये देखो दिख रहा है ना, इसको आप ऐसा, इसको ऐसा मोटा कर दीजिए बोल में, तो k का वैल्यू चेंज हो जाएगा। समझ आई बात? यस। तो ये जो k को हमने एक नाम दिया, देखो यहां पे लिख रहा हूं, वो नाम क्या है देखो, इट इज कॉल्ड एज r, इट इज कॉल्ड एज r, r फॉर रेजिस्टेंस, r फॉर सर वो, पर वो आर ही क्यों लिखा हम लोगों ने? कांस्टेंट का तो कुछ भी लिख सकते ना, कुछ भी लिख सकते थे, सही बात है, बट बाद में एक्सपेरिमेंटली पता चला कि आर जो है वो कंडक्टर पे डिपेंड करता है और इसको हम कैलकुलेट कर सकते हैं, और जब कैलकुलेशन किया जो वैल्यू मुझे एक्सपेरिमेंट से मिला, और मैंने एक और चीज कैलकुलेट किया, दोनों एकदम सेम टू सेम मैच हो रही थी। जो सेकेंड चीज हमने कैलकुलेट किया उसका एक अलग फॉर्मूला है, ठीक है, वो हम, मैं भी कैलकुलेट करना सिखाऊंगा। तो जब मैंने उसको कैलकुलेट किया तो मुझे पता चला कि वो और ये वैल्यू दोनों वैल्यू सेम सेम है, और उसी को हम रेजिस्टेंस बोलते हैं। ओके, रेजिस्टेंस यहां पर है, समझ आई बात? तो इसको हमने आर एक्सपेरिमेंट लिखा, अपनी मर्जी से नहीं लिखा, अपने मर्जी से हम इसको के बोल रहे थे, लेकिन हुआ यूं
हुआ यूं कि वो के जो था ना, फाइनली एक्सपेरिमेंट से मालूम पड़ा कि वो तो रेजिस्टेंस ही है, क्योंकि जो के की वैल्यू आ रही थी सेम वैल्यू रेजिस्टेंस के लिए भी आ रही थी, एग्जैक्ट सेम वैल्यू, इसका मतलब इट इज रेजिस्टेंस। समझा? हेलो, बड़ा आवाज नहीं आ रही है? I is equal to V. आवाज तुम्हारी कट जा रही है, कोई बात नहीं, चलेगा, होता है ऐसा। Can you see this? V is directly proportional to I का एक ये मतलब है, दूसरा ये मतलब है, और तीसरा ये मतलब है। क्लियर? यहां आप लिखोगे where R is resistance, इसके बाद आप इसके तुरंत बाद क्या लिखोगे, where R is, या पूरा लिख के भी लिख सकते हो, where R is resistance, V is potential difference, I is current, वो लिखना पड़ेगा। क्लियर or not? Yes sir. पक्का? तो ये हमारा ओम्स लॉ है, और ओम्स लॉ ये बोलता है, ठीक है, ओम्स लॉ इतना पूरा लिखने के बाद में आप लोग सर्किट डायग्राम बनाने का, और इसके बगल में ये लिखने का, और उसके नीचे लास्ट में क्या लिखोगे, वेयर, वेयर कैसे लिखोगे, मैं यहाँ पे लिख के बताओ, तुम लोग नीचे ट्रांसफर कर लेना, मैं यहाँ पे लिखूंगा, तुम लोग नीचे ट्रांसफर कर लेना, ठीक है, वेयर, वेयर वी इज पोटेंशियल डिफरेंस, आई is current and R is V for potential difference, I for current, R for resistance, ठीक है? तो चलो ओम्स लॉ, write this statement, this is statement, okay, and this is the formula, तो इसको अगल बगल लिख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, right? उसके नीचे फिर where लिख दो, where statement, done sir, done, yes, what about others, this formula listen, this formula is very popular in the world of dealing with electricity, somebody is saying something, don't say, my voice is not clear, Jia, is it clear now, yes Jia, maybe some network problem from your side because other people can hear me properly, is it so for others, yes sir, we are able to hear and listen, okay, then there is some problem from your side, Jia, sometimes it happens, don't worry, it's okay, nothing to panic, it will come back to restoration points. Now look here, this is what we have, this formula is very popular in the world of electrophysics, again and again used. Mind it, Ohm's law is only and only followed by conductor. यहाँ पे बाकायदा लिखा गया, देखो. Why? Because electric current will pass only through conductor. Yes? Yes, no? अब यहाँ पे एक बात और बता दूँ. एक बात और बता दूँ. All conductors do not follow Ohm's law. ये भी बड़ी बात है. क्या बोल रहा हूँ मैं? All conductors do not follow Ohm's law. Majority of them do. Majority of them follow Ohm's law, but all conductors do not follow Ohm's law. There are conductors which do not follow Ohm's law. Such conductors are called as non-linear conductors, and the ones which follow the Ohm's law, they are called as linear conductor. Yes, no? Pakka? So, abhi we are going to discuss two types of basic conductors. One, the conductor which does not follow Ohm's law, and other is the conductor which follows Ohm's law. So interesting. देख लो जरा, मजा आएगा. क्या बोल रहा हूं मैं? देयर आर टू टाइप्स ऑफ कंडक्टर्स सर, कंडक्टर्स आर ऑफ टू टाइप्स, वंस विच फॉलो द ओम्स लॉ, दे आर कॉल्ड एज लीनियर कंडक्टर. क्या? एंड द वंस विच डू नॉट फॉलो द ओम्स लॉ आर कॉल्ड एज नॉन लीनियर कंडक्टर. सर ऐसा कैसा? व्हाट डज द टर्म लीनियर एंड नॉन लीनियर मीन? लीनियर का मतलब सिर्फ स्ट्रेट लाइन होता है, और नॉन लीनियर का मतलब नो स्ट्रेट लाइन. यू मस्ट बी नोइंग लीनियर इक्वेशन. यस नो?
क्या होता है, एक स्ट्रेट लाइन को जो इक्वेशन रिप्रेजेंट करता है उसको हम लोग लीनियर इक्वेशन बोलते हैं। तो लीनियर कंडक्टर मतलब सर समथिंग रिलेटेड टू स्ट्रेट लाइन, मतलब जो कंडक्टर स्ट्रेट लाइन के शेप में रहेगा वो लीनियर है, जो सर्कुलर रहेगा वो नॉन लीनियर है। यस नो? यस सर। करेक्ट सिद्धि? फोकस। The conductor which is in a straight line form is linear. The conductor which is in the circular form is non-linear. Is it correct? Yes. It's not correct. It's not correct. Sir, it's not about shape of the conductor. It's about something else. Sir, what is it? Please listen. A very, very important point to be understood. Look here, we all know that V is directly proportional to I. Samjha kya? Hai na? Hmm. V is directly proportional to I. I is current. Now I'll draw the graph. You know how to draw graph? You people know how to draw graph? Okay. All must be knowing. If I draw a graph, सर हाउ टू ड्रॉ ग्राफ, कैसे बनाते हैं ग्राफ? बहुत सिंपल काम है। एक लाइन ऐसा आप बनाओ, उसमें मैं यहाँ पे जीरो लिखूंगा, ठीक है, जीरो लिखूंगा, और ये लाइन जो है ना इसमें हमें करंट को दिखाऊंगा, करंट को I, इसको x एक्सिस बोलते हैं, तो मैं इस पे करंट को दिखाऊंगा, करंट को, करंट I इन एम्पियर, ठीक है, इसको मैं x एक्सिस बोलूंगा। इधर मैं पोटेंशियल डिफरेंस को दिखाऊंगा, पोटेंशियल डिफरेंस V, है ना, इसको मैं y एक्सिस बोलूंगा, ये V है, V, ठीक है। अब मैं क्या करूंगा, मैं एक टेबल बनाऊंगा, सर्किट याद है वो वाला, वो सर्किट याद है सबको? यस सर। मैंने उसमें देखो तीन बार क्या किया, याद है, याद है, तीन बार V चेंज किया था कि नहीं किया था, याद था। और तीन मुझे अलग अलग I मिले थे कि नहीं मिले थे? तीन बार V चेंज किया तो मुझे तीन बार अलग अलग I मिला ना। तो अगर मैं एक टेबल बनाऊं कुछ इस तरह से, देखो मैं बता रहा हूं, है ना, अगर मैं एक टेबल बनाऊं ऐसा, एक काम करो ये बनाता हूं, अगर मैं ऐसा एक टेबल बनाऊं, है ना, बड़ा इंटरेस्टिंग टेबल है ना, देखो मैं क्या करूंगा, मैं यहां पर V लिखूंगा, यहां पर I लिखूंगा, और यहां पे I कॉमा V लिखूंगा, चलेगा ना, कोई दिक्कत तो नहीं है ना, I कॉमा V लिखो, कोई प्रॉब्लम है क्या, किसी कोई प्रॉब्लम? चलेगा ना? यस नो? अभी देखो जरा, यहां देखो मैंने क्या बोला, मैं पोटेंशियल डिफरेंस बदलूंगा तो करंट बदलना चाहिए कि नहीं बदलना चाहिए? बराबर है। तो मैं शुरू शुरू में ना, शुरू शुरू में जब बैटरी नहीं लगाऊंगा तब पोटेंशियल डिफरेंस कितना रहेगा? बराबर है ना, जब मैं बैटरी नहीं लगाऊंगा तो पोटेंशियल डिफरेंस कितना रहेगा? जीरो। और करंट उसमें से कितना फ्लो होएगा? जीरो। तो ये कितना आएगा? जीरो कॉमा जीरो। ये सुनो, बराबर है कि नहीं, है ना। फिर मैं क्या करूंगा, वी का कुछ तो वैल्यू दूंगा और आई का कुछ तो वैल्यू आएगा, मैं यहां पे लिखूंगा, और फिर यहां पे वापस से इसके बाद फिर मैं V का कुछ वैल्यू डालूंगा, I का कुछ वैल्यू मिलेगा, वापस से ये ब्रैकेट तैयार हो गया, फिर मैं V का कुछ वैल्यू डालूंगा, I का कुछ वैल्यू मिलेगा, वापस से ये ब्रैकेट तैयार हो गया। समझे नहीं समझे? पक्का? अब देखो ये हो गया फर्स्ट, सेकेंड, थर्ड और फोर्थ, ये चार पॉइंट हो गए मेरे पास, ये एक पॉइंट हो गया, ये दूसरा पॉइंट हो गया, ये तीसरा, ये चौथा, है कि नहीं? समझ में आ रही है बात? नहीं समझा? ये एक पॉइंट हो गया, ये दूसरा पॉइंट हो गया, ये तीसरा हो गया, ये चौथा पॉइंट, मतलब यहां पर इसको कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री बोलते हैं, इट इज वेरी स्पेशल, इंटरेस्टिंग और इजी, ठीक है। जैसे यहाँ पे जीरो कॉमा जीरो है, मतलब एक्स पे भी जीरो और वाई पे भी जीरो, तो किधर आएंगे हम? इधर आएंगे। समझ में आ रहा है? मान लो वन कॉमा वन आ गया, क्या गया? वन कॉमा वन, तो देखो इधर वन है, इधर टू है,
इधर थ्री है, इधर फोर है, इधर फाइव है ना, इधर भी वन है, इधर टू है, इधर थ्री है, इधर फोर है और इधर फाइव है। मान लो वन कॉमा वन आ गया, तो ये देखो x पे वन और y पे भी वन, तो ऐसा कौन सा पॉइंट है जिधर x भी वन है और y भी वन है? तो देखो x वन इधर है, ये पूरे लाइन में x वन है, और y वन किधर है? इधर है ना, ये सुनो x वन इधर है, x वन इधर है और y वन इधर है, तो पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन मेरा वन कॉमा वन हो गया। समझे कि नहीं समझे? अभी x मान लो थ्री है और y भी थ्री है, तो सर ये पूरा थ्री है और y इधर पूरा थ्री है, इसलिए इसको हम ग्राफ पेपर मोस्टली बनाते हैं, तो ऐसा बनेगा सर x फाइव है और y भी फाइव है, नो प्रॉब्लम। ये देखो x फाइव ये रहा, इस इज x फाइव ना, है कि नहीं, x फाइव पूरे पे और इधर y फाइव, तो सर ये पॉइंट मिल गया, मिल गया कि नहीं मिल गया? तो हमको चारों पॉइंट मिल गए, मिल गया ना चारों पॉइंट। अब हम क्या करेंगे, ये वाले पॉइंट को, ये वाले पॉइंट को, ये वाले पॉइंट को और ये वाले पॉइंट को ज्वाइन कर देंगे। करें ज्वाइन, देखो मैं ज्वाइन कर रहा हूं, देखो एक इसको कंटिन्यू किया, दो इसको कंटिन्यू किया, एक तीन और इसको आगे कंटिन्यू कर दिया। ये क्या मिला मुझे, क्या मिला लाइन, क्या मिला, क्या मिला? This is a straight line. Yes or no? Line, linear equation. Exactly. It is a linear equation. Very good. Shabash. It is a linear equation. अब मैं इसको मिटा देता हूँ. अब मैं इसको मिटा देता हूँ. If I take the slope of this graph, the slope of this line. If I take the slope of this line, I will get R. मैं यहाँ पे लिख देता हूँ. Slope. M is equal to R. Slope M is equal to R. This is also called as graph of Ohm's law. R. इसको क्या बोलते हैं इसको? This is also called as graph of Ohm's law. This is how it is made. I hope it is clear. Right? So this graph is made like this. उस सर्किट के अंदर हम चीजों को डालते जाएंगे हमको टेबल मिल जाएगा, इस टेबल को इसमें पुट करके हम लोग एक ग्राफ बना देंगे। When I take the slope of this line, it will be called as R, which is resistance, and because the slope is becoming like this, because the slope is becoming like this, okay? Therefore, it is a line, and because it is a line, then it is called as linear. थोड़ी देर के लिए कर दिया, इसको मैं बोलूंगा इट फॉलोज, फॉलोज ओम्स, ओम्स लॉ। ठीक है, यहां पे डज नॉट फॉलो ओम्स law. I hope it is clear. मतलब डायमंड फॉलो, मतलब लाइन डेड, मतलब ऐसा कैसे बिठाना, ऐसा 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 कैसे हो जाएगा, तो does not follow उसका. Clear? पक्का? This is called as graphical representation of Ohm's law. तो तुम लोग सबसे पहले ये नहीं लिखोगे, सबसे पहले ये लिखोगे फिर ये लिखोगे, ठीक है? तो अभी हमने कहां पे खत्म किया था, वहां पर where के बाद कुछ लिख के खत्म किया था ना, where we V के आगे, I के आगे और R के आगे तीन लिखा था, उसके बाद ये ग्राफ बनाओ, इसका टाइटल डालो ग्राफ ऑफ ओम्स लॉ, ग्राफ ऑफ ओम्स लॉ, ग्राफ ऑफ ओम्स लॉ। ये अगर पूरा तुम्हारा पेज है तो पेज के राइट हैंड साइड में टेबल बना दो, लेफ्ट हैंड साइड में ग्राफ, या तो लेफ्ट हैंड साइड में टेबल, राइट हैंड साइड में ग्राफ। तो तुम्हारा अगर ये नोटबुक है ऐसा, ये तुम्हारा नोटबुक है ना, है ना, तो क्या करो, यहां पे ग्राफ बना दो और यहां पे टेबल लिख दो, आइडिया दे दिया मैंने। दिस इज हाउ यू कैन राइट, इफ दिस इज योर नोटबुक, तो यहां पे ग्राफ बना दो, यहां पे टेबल लिख दो, इट विल बिकम वेरी इजी टू राइट एंड अंडरस्टैंड।
और उसके नीचे फिर कंडक्टर्स के बारे में लिखो, लीनियर कंडक्टर नॉन लीनियर कंडक्टर काम आ जाएगा, जस्ट राइट इट डाउन क्विकली। कहाँ चल रहा है सडन। ओके आई थिंक इट्स डन बाय ऑल राइट and try to see exactly what is resistance, right? First we will see the concept of resistance and then we will design the definition of resistance and understand the formula. ठीक है? पक्का? Yes? अभी देखो क्या होता है? In any given conductor, there are free electrons. These free electrons move in all the possible direction. This is called as random motion of free electrons. There is no such problem. Understood? Right? Now, these electrons move freely in random direction until applied across the potential difference. Right? Once you apply the potential difference across this conductor, these same free moving electrons start moving in one direction. Yes or no? So they will start moving after the application of potential difference. If suppose I apply a potential difference here. Now the same conductor will be automatically shifted and will start moving. So this is the potential difference I am applying. Okay? Right? So how to apply the potential difference? Tell me. How to apply the potential difference? Connector, source. It can be DC or AC source. So I have connected DC source. You can connect AC source also, right? So sir, usse kya hoga? All the electrons will start moving in one direction. Actually, these are not electrons. These are conventional positive charges. Electrons will move in opposite direction. Yes or no?
right? Else, if you want, I'll change the sign for you. It will be very easy. My electrons will move in this direction, and the conventional current will flow in this direction. कोई problem किसी को? Yes or no? I represent conventional current here. Right? Actual current is moving in this direction. So I have written here like this. Conventional current is like this, so current will start flowing. कोई problem नहीं ना? Right? Now see what happens. When these electrons are moving, there are few things which happen. Electrons experience friction and obstacles. क्या? Friction. क्या? Friction and obstacles. Electrons experience. कौन सा electrons? Experience friction and obstacles. क्यों? Why? Why? Because of two reasons. One is companion electrons. ये इलेक्ट्रॉन बगल वाले इलेक्ट्रॉन को धक्का देता है, बगल वाला इसके बगल वाले को धक्का देता है, दोनों एक दूसरे को धक्का देते हैं, ये वाला इसको धक्का देता है, ये वाला इसको धक्का देता है, क्योंकि पोटेंशियल तो चेंज होता रहता है ना, तो स्पीड में अंतर आता है. समझ में आ रही कि नहीं बात? पोटेंशियल कभी भी, अगर मैंने इसको नेगेटिव रखा, इसको पॉजिटिव रखा, तो नेगेटिव से लेकर पॉजिटिव तक बदलता ही है ना. पोटेंशियल बढ़ेगा तो जहां पे ज्यादा पोटेंशियल होगा वहां की इंटेंसिटी भी ज्यादा होगी, वहां पे इलेक्ट्रॉन बहुत जल्दी से खींचे जाएंगे, उन पे फोर्स ज्यादा लगेगा, है ना. ये वाले इलेक्ट्रॉन पे कम फोर्स रहेगा, ये वाले इलेक्ट्रॉन पे ज्यादा फोर्स रहेगा, तो इसकी वजह से स्पीड्स में डिफरेंस आता है. व्हेन थिंग्स हैपन लाइक दैट, देयर लॉट ऑफ फैक्टर्स, बिकॉज ऑफ दैट द मोशन. जैसे कोई एक पाइप हो और उस पाइप लाइन के अंदर से बहुत लोग चल के जा रहे हैं, तो एक दूसरे को धक्का लगेगा ना, अगर भीड़ बढ़ेगी तो, है कि नहीं? राइट? यस. तो इसके अंदर जो इलेक्ट्रॉन्स मूव हो रहे हैं, इनको आपस में एक दूसरे को धक्का लगता है, एंड दे एक्सपीरियंस फ्रिक्शन एंड ऑब्स्टिकल बिकॉज ऑफ कंपेनियन इलेक्ट्रॉन्स. और एक चीज बाउंड्री ऑफ कंडक्टर. बाउंड्री ऑफ कंडक्टर मतलब जरा सोचो, ये जो बाउंड्री है कंडक्टर की, ऐसे स्फेरिकल बाउंड्री जो है पूरी, है ना, राइट. जब इस इलेक्ट्रॉन को ये धक्का देगा, ये इसको धक्का देगा, तो हो सकता है ना ये लोग पीछे जाएं, हो सकता है इसको धक्का लगने के बाद में जाके इधर भी टकराए, तो ये भी धक्का देगा कि नहीं देगा. तो ये सारी चीजें आपस में एक दूसरे को ऑब्स्ट्रक्ट करने की कोशिश कर रही है, रोकने की कोशिश कर रही है, धक्का देने की कोशिश कर रही है. इसकी वजह से फ्री इलेक्ट्रॉन्स को ये सारी चीजें झेलनी पड़ती है. समझ आ रहा है? और इस झेलने के कारण ड्रिफ्ट वेलोसिटी ऑफ इलेक्ट्रॉन इज अफेक्टेड. ड्रिफ्ट वेलोसिटी ऑफ इलेक्ट्रॉन इज वेलोसिटी अफेक्टेड, मतलब नेगेटिवली अफेक्ट होता है उसके ऊपर, है ना. वेलोसिटी स्लो जाती है. कौन सी वेलोसिटी? ड्रिफ्ट वेलोसिटी, जिसकी वजह से क्यू बाय टी कम हो जाता है. क्यू बाय टी मतलब सर, ड्रिफ्ट वेलोसिटी क्या है? फ्री इलेक्ट्रॉन की वेलोसिटी. ड्रिफ्ट इलेक्ट्रॉन की वेलोसिटी ड्रिफ्ट वेलोसिटी है. समझ आ रहा है सबको? यस. हाँ, सो हियर वी हैव. तो अब जब करंट स्लो हो गया, करंट क्यों स्लो होगा? क्योंकि ऑब्स्ट्रक्शन है. अच्छा, जितना ज्यादा ऑब्स्ट्रक्शन होगा उतना कम करंट फ्लो होगा. यस कि नो? और जितना कम ऑब्स्ट्रक्शन होगा उतना ज्यादा करंट फ्लो होगा. राइट? दिस ऑब्स्ट्रक्शन इज डिफाइंड एज, या इज नेम्ड एज, इंग्लिश वर्ड रेजिस्टेंट. रेजिस्टेंस. रेजिस्टेंस का मतलब क्या होता है? अपोजिशन ऑफर्ड बाय मटीरियल टू द फ्लो ऑफ करंट.
रेजिस्टेंस को हम आर भी लिखते हैं, इसलिए आर इज एक्चुअली इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू करंट, या करंट इज इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू आर। आपको जो भी बोलना है आप बोल सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, है ना? राइट, इट्स योर कॉल। यस, राइट, रेजिस्टेंस इज इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू करंट। सेम बैटरी अगर आप यहाँ पे अलग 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 मेटल लगाओगे ना, तो अलग अलग करंट खींचेगा। अभी थोड़ी देर पहले हम लोग एग्जाम्पल ले रहे थे, याद है ना? सेम बैटरी, हम ये नहीं चेंज करेंगे, हम क्या चेंज करेंगे, आयरन की जगह पे कॉपर लगा देंगे, तो कॉपर अलग करंट खींचेगा। बैटरी सेम है पर कंडक्टर बदल गया, तो जैसे जैसे आप कंडक्टर बदलते जाएंगे, उतना ही नहीं, आयरन अलग साइज का ले लो आप, अलग लेंथ का और अलग एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन का, तो भी अलग करंट आएगा। समझ मेरी बात? तो रेजिस्टेंस इज वेरी इंपॉर्टेंट फैक्टर एंड इट इज इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू करंट। रेजिस्टेंस वी और आई पे डिपेंड नहीं करता, रेजिस्टेंस किस पर डिपेंड करता है? कंडक्टर के ऊपर। रेजिस्टेंस किस पर डिपेंड करता है? कंडक्टर के ऊपर। कैसे करता है वो मैं बताऊंगा अभी, कंडक्टर के ऊपर, ठीक है? रेजिस्टेंस प्योरली डिपेंड्स अपॉन कंडक्टर, रेजिस्टेंस सर्किट पे डिपेंड नहीं करता, लेकिन सर्किट रेजिस्टेंस पे डिपेंड करता है। वाओ, क्या बोला मैंने? रेजिस्टेंस सर्किट पे डिपेंड नहीं करता, लेकिन सर्किट रेजिस्टेंस पे डिपेंड करता है। आप अपने घर में फैन लगाओ, चाहे ट्यूबलाइट लगाओ, चाहे कूलर लगाओ, चाहे एसी लगाओ, ये सब क्या आपके सर्किट पे डिपेंड करता है? नहीं। लेकिन आपका सर्किट डिपेंड करता है। अगर आपको एसी चाहिए तो आप थ्री फेज सर्किट बनवाओगे, फैन लगाओगे आप तो आपको उसके हिसाब से पावर डिस्ट्रीब्यूशन चेक करना पड़ेगा। आप फैन चलाओगे आपका मीटर ज्यादा जाएगा, आपको पैसा ज्यादा, मतलब व्हाट इज द सिनेरियो? सिनेरियो इज ये जो रेजिस्टेंस है ना वो सर्किट पे डिपेंड नहीं करता, पर जो सर्किट है वो रेजिस्टेंस पे डिपेंड करता है, है ना? चलो इसको आप नोट करिए। बुक लिखो क्या? बुक लिखो क्या? बुक करें बोले तो ऊपर करंट इलेक्ट्रिक करंट इक्वल्स टू चार्ज बाय टाइम।